अरे भाई साहब यहीं रहो क्या तुम? हाँ। यार मैं दरअसल यहाँ पे नया आया हूँ, तो मुझे भूख लग रही है बहुत तेज। यहाँ पे कहीं बिरयानी की दुकान हैगी क्या? अबे चल बे, बिरयानी की दुकान बताओ, खाएंगे ये कि बताएंगे हमें? हाँ मैंने पता कहाँ है दुकान बिरयानी की। अबे यार मैं सोच रहा अगर तुम दुकान बता देते तो दोनों जने वहीं बैठ के खाते। चलो ना वैसे पता हो मुझे दुकान, आओ लेके चलो तुम। और आओ भाई साहब। अभी तो मना कर रही है तू। मुझे लगा तुम वैसे कुछ पूछ रहे हो बिरयानी की, पता